अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। इससे मेरी हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करती हूँ किचन विद बिशी यूट्यूब चैनल पे। आज मैं बना रही हूँ एक ज़बरदस्त किस्म की तुर्किश रेसिपी बनने जा रही है। मिठाई है, गुलाब जामुन की तरह होती है और बहुत टेस्टी बनती है। तो बनती है। तो इसके लिए जो सबसे पहले मुझे जो जिन चीज़ों की ज़रूरत है, मैं बनाऊंगी शीरा। तो इसको जो शीरे को बनाने के लिए मैं आपको चीनी दिखा दूँ। तकरीबन 1-1.5 कप मैंने इसमें चीनी ली है, ये देखिए। और ये आधा कप है इसमें, और 1.5 कप चीनी में 1 कप पानी डालेंगे। ये 1 कप मैंने पानी डाल दिया। इसमें कोई तार वाला शीरा हमने कोई नहीं बनाना, बस सिंपल सा। ये जब ये चीनी मेल्ट हो जाएगी तो मैं आपको दिखाती हूँ। 1-2 बस बॉयल ला के फिर हम ये शीरा निकाल लेंगे, ठंडा कर लेंगे हल्का सा। चीनी मेरी मेल्ट होने लग गई है। अब इसमें आपके पास अगर लिक्विड है लेमन जूस तो आप वो शामिल करें। मेरे पास लेमन जूस के क्यूब्स पड़े हैं, तो वो मैं 2 क्यूब्स ये देखें मैंने बना के रखे हैं, वो इसमें मैं शामिल कर दूँ। इससे ये होगा कि चीनी में आपका क्रेक्स जो बनता है वो नहीं बनेगा। और इसके अलावा जो है चीनी में जो कलर होता है या जो भी ऊपर गन वगैरह गन्ने के वक्त चीनी में शामिल हो जाए वो साफ़ हो जाती है। चीनी की जो है शीरा आपका साफ़ हो जाएगा। इसको मेल्ट कर जी, ये देखें, इसको मज़ीद मैंने 2 मिनट और पकाया है। और बस इतना ही हमने इसका जो शीरा है तैयार करना है। बहुत ज़्यादा तार वाला और चिपकन वाला नहीं बनाना। बस अब इसको मैं आग बंद कर देती हूँ और हम अब अपनी जो है डो बनाते हैं, उसकी तैयारी करते हैं रेसिपी की। के लिए जो हमने डो बनानी है, सबसे पहले मैं इसमें जितना पानी होगा आप जो मेजरमेंट करेंगी उसके मुताबिक बनाएंगी, आपकी कभी रेसिपी ख़राब नहीं होगी। अगर आपने थोड़ा कम ज़्यादा कर दिया इसका जो मिकदार, तो फिर आपकी रेसिपी ख़राब हो जाएगी। तो इसके लिए मैं लूँगी 1.25 कप पानी लूँगी। मैंने लिया है, ये देखिए, 1 कप पानी पैन में डालूँगी और 1/4 प्लस जो होता है कप वो इसमें है। तो ये 1.25 कप पानी हो गया। इसमें मेल्टेड मैं बटर डालूँगी। आप इसकी जगह अनसॉल्टेड डालना है। मैंने इसको मेल्ट किया हुआ है। बटर है 2 टेबलस्पून बन रहा है, क्योंकि मैंने मेल्ट करके इसकी मेजरमेंट की है। आप वैसे भी बटर डाल सकती हैं, तकरीबन जो 25 ग्राम वाला होता है वो। तो अब इसको थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं पानी को। अब मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया। पानी मेरा थोड़ा बॉयल हो चुका था गर्म। अब इसमें मैं मतलब 1.5 कप ही मैं इसमें मैदा शामिल करूँगी। और इसके अलावा सॉरी, मैं आपको दिखाती हूँ, ये मेरा 1/4 कप है, ये मैं इसमें शामिल करके अब इसको ऐसे मिलाएंगे, मिक्स करेंगे कि इसकी गुठलियाँ भी ना बने और सारा ये अच्छा सा। अब इसको मैंने देखें बाउल में निकाल लिया है। इतना ठंडा करना है बस नॉर्मल, ये देखें, हाँ ठंडा करना है। बहुत ज़्यादा ठंडा करने से ये सख्त हो जाएगा, तो इस शक्ल में हो जाएगा, ये देखें, सॉफ्ट सा। तो अब इसमें जो हमने शामिल करनी है इसकी दूसरी चीज़ें, 1/2 टेबलस्पून इसमें मैं कॉर्नफ्लोर डाल दूँगी। 1 टेबलस्पून इसमें मैं सूजी डाल दूँगी। अब इसके बाद इसमें बड़े साइज़ वाले 3 अंडे डालूँगी मैं। एक अंडा मैं अलग-अलग करके डालूँगी ताकि कोई अंडा ख़राब ना हो। 3 अंडे डाल दिए मैंने। अब इसको मैं इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से अच्छा सा स्मूथ सा कर लूँगी। मैं आपको दिखाती हूँ कि इसकी कैसी कंडीशन होनी चाहिए। अगर इलेक्ट्रिक बीटर के साथ आपका ना बीट हो तो आपको इसके स्पैचुले के साथ या हाथ के साथ इसको अच्छा सा जी। तो ये देखें, अब इसकी ऐसी डो होनी चाहिए, सॉफ्ट सी, बिल्कुल स्मूथ सी। ये देखें इस तरह करके। तो बहुत ज़्यादा अगर आपका आटा सख्त, ये जो डो है सख्त होने लगे, तो आप इसको इसमें 2 चम्मच पानी डाल के आप इसको थोड़ा सा हाथ की मदद से और अच्छा सा बीट कर लें ताकि ये जो है डो आपकी निकल सके। मैंने लिया है पाइपिंग बैग। आप पाइपिंग बैग में इस तरह लेके, या इस तरह की आपके पास गन मशीन होगी उसमें, तो इसके आगे मैं नोज़ल इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास अगर बड़ी वाली स्टील वाली नोज़ल है तो ये देखिए इस तरह करके स्टाइल के लिए।
जी, तो अब ये देखिए मैंने ऑयल लिया है। ऑयल बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, बिल्कुल ज़ीरो आग पे इसको बनाएँगे। अब इसमें ये देखिए इस तरह करके मैं इस गन मशीन में डाल रही हूँ। तो इसमें आप सबसे पहले ये देखें डिज़ाइन इसका बनाना है और इसके लिए मैं लूँगी ये कैंची। इसको थोड़ा सा तेल में डिप कर लेंगे और इसके ये बनाएँगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें मेरे ये छोटे साइज़ के हैं, आप बड़ी नोज़ल में बड़े साइज़ की ये देखिए इस तरह करके कैंची से इसको यूं करके काटते जाएंगे। और इतने मैं डालूंगी जो इसमें, क्योंकि इन्होंने फूलना भी है इस वजह से मैं इतने ही इसमें डालूंगी जो इसमें मतलब खुले खुले रहें। जी ये देखिए ऊपर की तरफ खुद ब खुद ये आहिस्ता आहिस्ता लो फ्लेम पे ही आने लग गए हैं। इसको इसी फ्लेम पे हम हल्का हल्का पकाएंगे, बहुत तेज़ आंच नहीं करेंगे, ताकि ये ब्राउन और गुलाब जामुन की तरह जब इनकी शक्ल होने लगेगी और देखें डबल होने शुरू हो गए हैं फूल के, तो इसको मैं फिर शीरे में डालूँगी। शीरा थोड़ा थोड़ा मेरा गर्म है, तो फिर फाइनल मैं आपको लुक दिखाती हूँ। जी ये देखें अब मैं ये मुसलसल में इसको साथ साथ हिलाना है। जब ये देखें ऊपर आ जाएंगे तो आपने साथ साथ हिलाते रहना है ताकि एक जैसा सब में कलर आ जाए। अभी इसको बस ब्राउन कलर आने तक मैं पकाती हूँ। पकाने के फ़ौरन बाद हमने गरम गरम ही शीरे में डाल के इसको 5 मिनट के लिए रख लेना है ताकि ये मीठा अच्छा सा अपने अंदर जज़ब कर लें। तो अभी इसको पकाना है जब तक ब्राउन कलर से गुलाब जामुन की तरह ना आ जाए। देखिए मैं साथ साथ हिला रही हूँ ताकि सब इक्वल बराबर के पकें, कोई कच्चा ना रहे, किसी का कलर चेंज ना हो। जी ये देखें इसका ब्राउन कलर कितना खूबसूरत आ चुका है और सारे ही बराबर के ही देखें ये मैं हिलाती रही हूँ ब्राउन हो चुके हैं। अब इनको गरम गरम निकालूंगी मैं और शीरे में डालूंगी। जी ये देखिए मैंने इसको शीरे में इनको डिप कर दिया है और तकरीबन 5 मिनट के लिए मैं इसको इसी तरह डिप करके रखूँगी ताकि इसमें जो मीठा है अच्छा सा अंदर ये जज़ब कर ले और फिर इसके बाद हम इसकी सर्विंग करते हैं। जी तो ये देखिए ज़बरदस्त किस्म की तुर्किश मिठाई मेरी तैयार हो चुकी है। आप लोग बिल्कुल गुलाब जामुन की तरह आप लोग इसको बनाएं और खाएं। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी, ये देखें सॉफ्ट और अंदर तक ये देखें मज़े से पकी हुई, बहुत ज़बरदस्त बनती है। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहती हूँ। अपनी ख़ास दुआओं में मुझे याद रखिएगा, लाइक करना सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।